अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माशाल्लाह मेडिकल स्टोर। और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें, ठीक है। और आप देख रहे हैं रिजेक्स टैबलेट 10 mg में, ठीक है। ये EGP कंपनी का है, ठीक है। और स्ट्रीजन हाइड्रेट मतलब ये एंटीबायोटिक के तौर पर काम आता है, ठीक है। और इसके यहाँ पर लिखे हुए हैं भी, आप देख रहे हैं 24 घंटे में एक दफ़ा इस्तेमाल करें। छींके आना, नाक बहना, आँखों की खारिश, पानी आना, नाक और गले की खराश और जल्द की खारिश, सबके लिए बेहतरीन और इंतहाई इम्पोर्टेंट है, ठीक है। इसको सुबह शाम एक एक दाना इस्तेमाल करें और इंशाल्लाह खारिश, एलर्जी, ज़ुकाम, खांसी सब कुछ ख़त्म हो जाएगी। शुक्रिया।